हेलो गाइस, वेलकम टू सुजाता रेसिपी। आज हम बनाएंगे ब्रेड पिज़्ज़ा जिसके लिए हमने पनीर ऑनियन लिया है। पनीर में हम अपना पास्ता सॉस डालकर अच्छे से मिला के रख देंगे। ब्रेड लिया है, ब्राउन ब्रेड पर हम अच्छे से सॉस लगाएंगे। सॉस हम कॉर्नर तक लगाएंगे ताकि हमारे पिज़्ज़ा बहुत ही टेस्टी बने। तक दुनिया में हो रहा शोर देख तू करके छोरी गौर देख मेरी के देखे तू आँखों में तू बस विक्रम की टौर देख ना गिर प्यार के फंदे ने ना पूछ तू छोरी दंदे ने मैं गल्या रखू चार मिस्त्री खोल के दर्दे बंदे नो दी से मचले काटता बे मचले नोट जितना चाले बाद बनकर यार गाने में चले बेबी लाइक शेयर एंजॉय।